इस मंदिर के पत्थरों को थपथपाने पर आती है डमरू की आवाज। यह मंदिर हिमाचल प्रदेश के सोलन में स्थित है, जिसे जटोली शिव मंदिर के नाम से जाना जाता है। दक्षिण द्रविड़ शैली में बने इस मंदिर को पूरी तरह तैयार होने में करीब 39 साल का समय लगा था। मंदिर में भगवान शिव का 11 फीट लंबा शिवलिंग है और मंदिर के ऊपरी छोर पर 11 फीट ऊंचा एक विशाल सोने का कलश भी स्थापित है, जो इस मंदिर को बेहद ही खास बनाता है। इस मंदिर की ऊंचाई करीब 111 फीट है और शिव जी के दर्शन के लिए 100 सीढ़ियां चढ़कर जाना पड़ता है। इस मंदिर को लेकर ऐसी मान्यता है कि पौराणिक काल में भगवान शिव यहाँ आए थे और कुछ समय के लिए रहे थे। इस मंदिर के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इस मंदिर में मौजूद पत्थरों को थपथपाने पर भगवान शिव के डमरू की आवाजें आती हैं। दोस्तों, भगवान शिव के इस अद्भुत मंदिर को शेयर जरूर करें, साथ ही कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें।